दोस्तों एक दिन एक लड़की आता है और बड़ा सा इंजेक्शन ले आता है, उसमें कुछ एक केमिकल मिला देता है जो कि केमिकल बहुत खतरनाक चीज है। और उसको डालने के बाद वो टेस्ट करने लगता है आखिरकार वो केमिकल निकलता है कि नहीं। और थोड़ी समय जाने के बाद वो एक गटर के पास जाता है, गटर के पास जाने के बाद वो केमिकल को सारा उसमें डाल देता है। डालने के बाद कुछ ऐसा होता है जिसे देखने के बाद आपकी आंख फटी की फटी रह जाएगी। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरी तरह महादेव जी की सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आखिरकार मैं भी देखूंगा महादेव जी के कितने सच्चे भक्त है। कमेंट में जय मां का लिखना मत भूलना। दोस्तों थोड़ी समय जाने के बाद गटर में कुछ लावा के जैसा चीज निकलता है, आप लोग देख सकते हो ऐसा कुछ निकलता है जिसे देखने के बाद हर कोई डर जाएगा।